यदि एक यात्री प्लेन का फ्यूल 41,000 फुट की ऊंचाई पर खत्म हो जाए, क्या ये सुरक्षित जमीन पर लैंड कर पाएगा या क्रैश हो जाएगा? चलिए जानते हैं। आपको बताते हैं, जैसे इसका फ्यूल खत्म हो जाएगा वैसे ही इसका इंजन काम करना बंद कर देगा, जिससे हाइड्रोलिक मोटर और एपीयू भी काम करना बंद कर देगा और एरोप्लेन की बत्ती गुल हो जाएगी। फिर ऐसे में एरोप्लेन में छुपे राम एयर टरबाइन को निकाला जाएगा, जो एयरक्राफ्ट के चारों तरफ बहने वाली हवा को अपने पंखों से घुमाकर बिजली बनाएगा। और आपको जानकर हैरानी होगी, फ्यूल खत्म होने के बाद भी एरोप्लेन सीधा कभी नहीं गिरता, बल्कि एक ग्लाइडर की तरह काम करता है, जो लैंड होने से पहले भी 150 किलोमीटर की दूरी तय कर सकता है। और यदि 150 किलोमीटर के दायरे में कोई रनवे होगा तो एरोप्लेन सुरक्षित लैंड कर देगा।